Hello and welcome back once again to Steven Sir Makes It Easy, where me, Steven Sir, tries to make your life a little bit more simpler with concepts concerning accountancy and finance. Before I get started with the task for the day, very quickly, a few reminders. You can connect with us on our Facebook page, our Instagram ID, as well as the Twitter handle. And the most important one is the Telegram channel given above. If you have not installed Telegram on your mobile phone and you are a subscriber of the channel, it's my request, please get connected to the Telegram channel above, join it, so that this particular Telegram channel is used for official communication to inform you, to update you about the lectures that will be premiered the next day, as well as the most important thing, the PDF of the question and answer, whatever is coached and tutored on this particular platform will be shared at the end of that particular chapter, so that you can download it and use it for your future reference basis. Also, if you do intend to purchase the textbook from which the necessary questions are explained during the various lectures, the purchase link is provided in the description of every lecture. And most importantly, if you have missed out the past tense, that is the last lecture, there is an I button given above. Please click it, watch that particular lecture, and then you can come here. Very importantly, at the end, is if you have not subscribed to our YouTube channel, please do make that a task for the day and subscribe to our channel. And together with that, also press the bell icon so that Mr. YouTube notifies you about lectures which are uploaded on this particular platform. That's as far as the reminders are concerned. Let me get started with today's lecture. Hello and welcome back to Stevens Makes It Easy, jahan pe today the chapter of admission of partnership hum thoda aage lekar jayenge. If you have been following this channel and this particular chapter from the beginning, तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि आज समझे और कि आज से एडमिशन का मैं बोलूँगा टाइप टू स्टार्ट हो रहा है, जहाँ पे एक एडजस्टमेंट बहुत खास होता है और वो आज से आगे आने वाले जितने भी लेक्चर्स बच जाएंगे उन सारे लेक्चर्स में मैं उसको सॉल्व करूँगा, ताकि आपका प्रैक्टिस तगड़ा और बेस्ट तगड़ा हो सके. ओके, क्वेश्चन छोटा नहीं है जी, काफ़ी लंबा है पढ़ने में, पढ़ लेते हैं. द बैलेंस शीट ऑफ भावेश एंड चंद्र हू शेयर प्रॉफिट एंड लॉसेस 3:1. तो ये तो हुआ ओल्ड रेशियो. बैलेंस शीट, क्रेडिटर नॉर्मल, वर्कमैन्स कॉम्पेंसेशन रिजर्व, ये आपके लिए नया होगा. कोई भी कंपनी में छोटा या बड़ा कोई ना कोई कामगार काम करता है, और वो कामगार क्योंकि वो मशीन्स के साथ मिल काफ़ी बार काम करता है, ये पॉसिबिलिटी है कि उनको उनकी कोई दुर्घटना हो सके, उनका कोई एक्सीडेंट हो सके, ताकि उस एक्सीडेंट के होने पे उनके कमाने की कैपेबिलिटी या तो नहीं बचेगी या तो कम हो जाएगी. तो क्योंकि उन्होंने अपना टाइम, अपने में भी कुछ साल इस कंपनी को दिए हैं, उनको पैसा ही देकर हम कॉम्पेंसेट भुगतान उनका कुछ कर सकते हैं. तो इसके लिए एक रिज़र्व बनाया जाता है कि भाई हमारे पास 10 लोग हैं तो हम 10 लाख रुपया रख देते हैं. अगर कोई भी वर्कमैन को, कामगार को कभी कुछ हो गया ना, तो हमको उन्हें पैसे देने में हिचकिचाहट नहीं होनी चाहिए. तो ये उसके लिए अलग से जो पैसा रखा गया है. फिर उसके नीचे जनरल रिजर्व, वो तो हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, कैपिटल हम दे देंगे. बैंक अकाउंट बन जाएगा डेटर और प्रोविजन, मतलब RDD पहले से है. बिल रिसीवेबल, स्टॉक, लैंड एंड बिल्डिंग, एंड वेरी इंपॉर्टेंट, ये गुडविल है, बट ये ओल्ड गुडविल है. देयर इज गुडविल इन दिस प्रॉब्लम, बट दिस गुडविल विच इज ऑलरेडी एग्जिस्टिंग, ये ओल्ड गुडविल होता है. ओके, बैलेंस शीट के बाद आपको क्या दिया है. आलिया वॉज एडमिटेड ऑन 1/4/2018 फॉर 1/5 शेयर ऑन द फॉलोइंग टर्म्स. टू जस्ट वेरी क्विकली फाइंड आउट द न्यू रेशियो एंड द सेक्रीफाइस रेशियो विथ द ओल्ड रेशियो 3:1 एंड द न्यू पार्टनर्स रेशियो विच इज 1/5. नॉर्मल रूटीन है, कुछ एक्स्ट्रा स्पेशल आपको करना नहीं है. द न्यू रेशियो इज 3:1:1 एंड द सेक्रीफाइस रेशियो इन दिस प्रॉब्लम ऑल्सो लाइक मेनी मेनी प्रॉब्लम्स प्रायर टू दिस कम्स टू
3:1 विच इज सिमिलर टू द ओल्ड रेशियो. ये इंपॉर्टेंट है, ये यहाँ पे ख़त्म हो चुका है. रेशियोज का मामला क्लियर है, जो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, रिपीटेशन है. आलिया शाल ब्रिंग नया पार्टनर, 20,000 फॉर हर शेयर ऑफ गुडविल, तो वो आ जाएगा, वो ओल्ड पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा. एंड ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नेसेसरी अमाउंट, जितनी ज़रूरत है नेसेसरी अमाउंट फॉर अ शेयर ऑफ कैपिटल इन कैश. सो कन्फ्यूजन ये है कि ये नेसेसरी अमाउंट क्या होता है, क्या 50,000 नेसेसरी है, 2,00,000 नेसेसरी है, 1,00,000 नेसेसरी है, ये नेसेसरी कितना होता है. और प्लीज़ याद रखिए, मैंने ये प्रॉब्लम में जहाँ पे कैश कहा है वो मैं बैंक में करने वाला हूँ, क्योंकि बैंक अकाउंट में कैश ही डालना है. हाँ, ऐसा पॉसिबल है कि कुछ प्रोफेसर्स कहे कि बैंक अकाउंट अलग बनाओ और कैश अकाउंट अलग बनाओ, प्रॉब्लम नहीं है, उसमें आपका आंसर थोड़ा अलग आएगा, बट लास्ट में टैली ज़रूर हो जाएगा. बट मैं जो पैसा आएगा जाएगा वो मैं बैंक में डाल दूंगा. तो ये नेसेसरी अमाउंट का थोड़ा भी सस्पेंस है. अंजू ये कौन है, ये पार्टनर नहीं, एक पुरानी कस्टमर है, एन ओल्ड कस्टमर हुज अकाउंट वॉज रिटर्न ऑफ एज बैड. इनका खाता बैड डेप्ट बन चुका था, मतलब इन्होंने हमको पैसे नहीं दिए, एक साल दो साल पुराना. हैज़ पेड 400 इन कैश. अच्छा, तो चलो भाई, उनकी किस्मत चमक गई अंजू की, तो अंजू के ऊपर ऊपर वाले की कृपा दृष्टि बनी रहे, क्योंकि हमको तो 400 रुपये मिल गए. इसको कहते हैं बैड डेप रिकवरी, ये पैसे में आया, पैसे में आया. इन कैश इन फुल सेटलमेंट ऑफ हिज ड्यूज, तो जो भी उसको पैसे देने थे उसने 400 रुपये दे दिए, उसके लिए हम ये ले लेंगे. तीसरा, द मार्केट वैल्यू ऑफ लैंड एंड बिल्डिंग 40,000 है, ये भी हम कर लेंगे. वर्कमैन्स कॉम्पेंसेशन रिजर्व इज टू बी इंक्रीज्ड बाय 10,000, बढ़ा लेंगे. अनअकाउंटेड अक्रूड इनकम ऑफ 200 इज टू बी अकाउंटेड फॉर. अनअकाउंटेड का मतलब क्या है, नहीं लिखा. अक्रूड इनकम का मतलब क्या है, इनकम जो मिलना था, रिसीवेबल, तो इसको एसेट साइड पे लिखना है. 200 रुपये का इनकम मिलना है, लिखा नहीं है, एसेट साइड पे लिख लेंगे. सिक्स्थ एंड सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट मुद्दा, द कैपिटल ऑफ ऑल पार्टनर्स आर टू बी इन न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, टेकिंग ओल्ड पार्टनर्स टोटल कैपिटल एज बेस. ये बेस का चक्कर क्या है ना, हमको समझना है. आफ्टर एडजस्टमेंट एक्चुअल कैश इज टू बी पेड ऑफ, पैसे दे दो, और बॉट इन, पैसे लेकर आओ, बाय द पार्टनर्स फॉर एडजस्टिंग देयर कैपिटल अकाउंट. तो राइट नाउ ये जो लैंग्वेज है ना, जो भाषा, इसको है तो इंग्लिश में, बट सर पढ़ लिया ऐसा कुछ समझ में नहीं आया. डोंट वरी, आज से इसके आगे यही समझाना है मेन मुझको. लास्ट में वही स्टोरी है, रिवैल्यूएशन बनाओ पार्टनर्स कैपिटल बैलेंस शीट. मैं पहला काम कर लेता हूँ, बैलेंस शीट को खाली कर देता हूँ, उसके बाद में एक एक करके पॉइंट को हम डिस्कस कर लेंगे. सो हियर गोस, द फर्स्ट आइटम दैट आई एम सपोज टू बी राइटिंग इस क्रेडिटर 20,000, देन वर्कमैन्स कॉम्पेंसेशन रिजर्व करके वो 30,000 और एक लाइन खाली रखना. आपने नोटिस नहीं किया तो कर लीजिए. गुडविल अकाउंट मैंने यहाँ पे शिफ्ट किया है, द रीज़न इज यहाँ पे वो फिट नहीं हो पाएगा. बैंक अकाउंट रिक्वायर्स अराउंड 6-7 लाइन्स, तो या तो आप बैंक अकाउंट को नेक्स्ट पेज पे बना लो, या तो आप इस तरह कुछ जुगाड़ कर सकते हो. ओके, बट आई डोंट माइंड, आप चाहो तो बैंक अकाउंट नेक्स्ट पेज पे बना लो, बट वो क्लियरली बनाओ, क्लियरली. अच्छा, क्रेडिटर वर्कमैन्स कॉम्पेंसेशन रिजर्व डन. जनरल रिजर्व डिस्ट्रीब्यूटेड टू द ओल्ड पार्टनर्स इन 3:1, 18,000, 6,000 एंड देन द कैपिटल. आज करंट अकाउंट नहीं है. देन बैंक का बैलेंस 20,000, और अभी एसेट साइड पे एक लंबी लिस्ट आएगी. अगर आपने नोटिस नहीं किया तो मैं आपको याद दिला देता हूँ दैट व्हेन वी रेड द क्वेश्चन, वेदर इट वाज पॉइंट नंबर 1 or 2 or 3 or 4 or 5 or 6, नथिंग वाज कनेक्टेड टू डेटर्स. पॉइंट नंबर 2 में बोला अंजू
दैट वॉज अ ओल्ड कस्टमर विच इज डेटर, बट जब ओल्ड कस्टमर पैसा देता है वो उसको बैड डेट रिकवरी कहते हैं, प्रेजेंट कस्टमर के साथ उसका कोई कनेक्शन नहीं है। बेसिकली मेरा ये बोलना है और क्वेश्चन का भी कि डेटर्स के अंदर कोई चेंज ही नहीं है, आरडीडी के अंदर कोई चेंज नहीं है, सेम आरडीडी एंड सेम डेटा, सेम आरडीडी एंड सेम डेटा, मतलब आरडीडी वही 1,000 और जो क्वेश्चन में 12,000 था डेटा वही हमने आउटर कॉलम में लिखा, नो एडजस्टमेंट ऑफ डेटा आरडीडी, विच इज़ वेरी रेयर, बट अच्छा है ना, है तो है, या तो नहीं है तो नहीं है, अच्छी बात है, उतना अपना टेंशन कम। बिल रिसीवेबल 10,000, स्टॉक 20,000, आउटर कॉलम क्योंकि कोई एडजस्टमेंट नहीं है, लैंड एंड बिल्डिंग दिस इज ओल्ड गुडविल, वेरी इंपॉर्टेंट है, नॉर्मली आपके घर में आपके कबर्ड में, अच्छा अगर पुराने कपड़े भरे भर भर के कबर्ड खोलते तो सब गिर जाता है, बरसात होती है, और आप बोल रहे हो मेरे को तो नई नौकरी मिली है, मैं तो नया 4 जोड़ी कपड़ा खरीद के लेके आऊँगा, अरे 4 जोड़ी लेकर आएगा बट जगह किधर है, तो आप बोलोगे मैं पुराना निकाल देता हूँ तो नए वाले के लिए जगह बन जाती है, पुराना निकाल देता हूँ नए वाले के लिए जगह बन जाती है, तो जब गुडविल इसके अंदर ये सम में आएगा तो जो ओल्ड गुडविल आपको दिख रहा है ना ऊपर उसको रफा दफा करना पड़ेगा, तब जाके नए वाले के लिए जगह होगी, तो जैसे वो याद रखना थिंकिंग, ओल्ड जाएगा नया का स्वागत हो जाएगा। ओके इसके आगे पॉइंट नंबर 1, आलिया शाल ब्रिंग 20,000 फॉर हर शेयर ऑफ गुडविल, 1 मिनट, आलिया 20,000 गुडविल लेकर आ रही है पर पुराने गुडविल का क्या? देखो जो पुराना गुडविल है, मैं थोड़ा ना स्क्रीन पे घूमने के लिए बटन ढूंढ रहा हूँ, वो आपको निकाल देना है। सर किसने बोला? किसी ने बोला नहीं, बट अगर नया गुडविल आना है तो पुराना का क्या करोगे? निकाल दो। नए पर्दे लगाने हैं तो पुराना निकाल दो, सो सिंपल, पुराना निकाल दो। तो ऊपर देखो रिटर्न ऑफ पूरा 42,000। अच्छा ये निकालने पे क्या होता है? देखो गुडविल एसेट है, अगर उसको आप निकालोगे तो नुकसान होता है, गुडविल को बढ़ाओगे तो फायदा, घटाओगे तो नुकसान। किसका नुकसान? ये गुडविल तो पुराना है, पुराने पार्टनर्स का है, तो उनके खाते में डेबिट साइड पे, इसको कहते हैं गुडविल रिटर्न ऑफ, निकाल दो, सी यू, टाटा, बाय बाय, गुडविल को निकाल दिया। ये ओल्ड पार्टनर्स का निर्णय या तो डिसीजन होता है, तो उनके ओल्ड रेशियो में इसको बांटा जाएगा, 31,500, 10,500, विच इज 3:1। सो इन वन ऑफ द पास्ट क्वेश्चंस मैंने गुडविल रेज किया है, आज मैंने आपको गुडविल निकाल दो, रिटर्न ऑफ ये बता दिया है, एंड आई होप थोड़ा थोड़ा आपको अंतर समझ में आएगा। गुडविल रेज्ड मेरे पीछे आया था क्योंकि वो था फायदा फॉर द पार्टनर, गुडविल निकाल दो नुकसान है, वो डेबिट साइड पे आया है। अब पुराना गुडविल गया, अब नए गुडविल का स्वागत करो, विच इज एज पर दिस इंफॉर्मेशन बैंक अकाउंट टू गुडविल 20,000 उस तरफ, और ये ऊपर आ मेरा मेरा ऊपर, क्योंकि वो अकाउंट उस तरफ नहीं है ना, इसके लिए बाय बैंक, ये डिस्ट्रीब्यूट करो ओल्ड पार्टनर्स को उनके सैक्रिफाइस रेशियो में, जो भी 3:1 था, 15 एंड 5,000, दिस इज 2:2, इधर ही बाय है, प्लीज नोट इधर ही बाय है, थोड़ा थोड़ा अजीब लगता है बट बिकॉज द अकाउंट इज शिफ्टेड ना, खाता शिफ्ट हो गया ना, तो इसके लिए थोड़ा ना आंखों का धोखा, अरे सर पहले इधर इधर होता था अभी इधर ही है, अपने अकाउंट अलग अलग है बट वो दिखाई वैसे देता है। गुडविल अकाउंट निपट गया जी दोनों साइड पे 20,000, गुडविल अकाउंट निपट गया दोनों साइड पे 20,000। अंजू एंड ओल्ड कस्टमर जिसका खाता हम भूल गए थे, जा भाई पैसे नीचे, उसने 400 दिया, हाँ तो पैसे आए ना, तो पैसे आए तो बैंक में पैसा आएगा, पैसे आए तो बैंक में पैसा आएगा, अगर आप कैश अकाउंट अलग बना रहे हो, बैंक नहीं बना रहे कैश, तो भी कैश ही आएगा ना, तो भी डेबिट में ही आएगा, टू बैड डेट रिकवरी या रिकवर्ड 400 आ गया, वो 2 है, ये 2 है, बाई किधर? अरे पैसे आए तो फायदे हुआ ना, फायदा हुआ तो फायदा एडजस्टमेंट अकाउंट में आएगा, बाय बैड डेट रिकवर्ड 400। सिंपल, ज्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं है, ज्यादा ज्यादा नहीं, बिल्कुल भी घबराना मत कि पैसे आए तो मैंने बैंक में जमा किए, आप कैश अकाउंट बनाओगे तो कैश में लिख लेना, और सेकेंड कैश अकाउंट बनाओगे तो बैंक अकाउंट डायरेक्टली
एसेट साइड पे लिखना, वो कैश अकाउंट बनेगा और उसका आंसर बाद में अलग से जाएगा एसेट में। ओके, तो ये हो गया बैड डेट रिकवरी पॉइंट नंबर टू। मार्केट वैल्यू लैंड का 40,000, हाँ जी लैंड किधर है, 30, तो 40 मतलब 10,000 बढ़ गया, बढ़िया है जी, सुपर। तो आप क्रेडिट साइड पे लिख लो लैंड एंड बिल्डिंग। नेक्स्ट, वर्कमेंस कॉम्पेंसेशन रिजर्व को 10,000 से बढ़ाओ, कर देते हैं जी, बढ़ गया 40,000 हो गया। सेकेंड इफेक्ट जी, लाइबिलिटी इंक्रीज हुआ, हाँ तो डेबिट में होगा, हाँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं जी, लिख लिया हमने 10,000। नेक्स्ट, अनअकाउंटेड अक्रूड इनकम, इतना स्टाइलिशली बोला है, क्या ये, अरे कमाई भूल गए, जो मिलना है वो कमाई भूल गए, हाँ तो वो रिसीवेबल है, वो एसेट है, वो रिसीवेबल है, वो एसेट है, तो एसेट में लिखा मैंने, बहुत छोटा है ऊपर, अनअकाउंटेड अक्रूड इनकम। ओके, माफ़ी चाहता हूँ अगर आपको चश्मा ना थोड़ा लाइक घूर के देखना पड़ रहा है, उधर जगह नहीं थी इसकी। आप बोलो सर नेक्स्ट नेक्स्ट लाइन में जगह है ना, नहीं वो दूसरा कोई मेहमान आने वाला है ना, तो उसके प्लानिंग में रखा गया है 200। ये एसेट बढ़ गया, पहले नहीं था ना, ये बढ़ गया, तो प्लस जी एसेट 200 रुपया वहाँ पे फिट हो गया। फिर अरे फिर कहानी बहुत लंबी है। द कैपिटल ऑफ ऑल पार्टनर्स पॉइंट नंबर 6 आर टू बी इन द न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, जो हमको पता है, टेकिंग ओल्ड पार्टनर्स टोटल कैपिटल एज बेस। ओल्ड पार्टनर्स मतलब भावेश और चंद्र, उनका टोटल कैपिटल एज बेस आफ्टर एडजस्टमेंट। एक मिनट, ये आफ्टर एडजस्टमेंट का मतलब क्या है? सबसे पहले आप बैंक को हाथ ना लगाओ। क्यों क्यों हाथ क्यों नहीं लगाने का? ये आप लास्ट पॉइंट में पढ़ रहे हो, सेकेंड लाइन, एक्चुअल कैश इज टू बी पेड ऑफ अ बॉटम, मतलब क्या, पैसे आने वाले हैं जाने वाले हैं, कितना अभी नहीं पता, थोड़ा टाइम रुक जाओ, बट पैसे आने वाले हैं जाने वाले। तो अगर आप बैंक अकाउंट को अभी ही निपटा दो तो उसका तो दरवाज़ा बंद हो जाएगा, टच मी नॉट, हाथ मत लगाओ। आप ऊपर का जो रिवैल्यूएशन है उसको बिंदास टैली करो, उसका प्रॉफिट आप ढूंढ लो, उसको आप डिस्ट्रीब्यूट कर लो पार्टनर्स के अंदर, भावेश और चंद्र 450 एंड 150, ये ठीक मेरे पीछे आने वाला है। अभी मुझे थोड़ा क्वेश्चन और थोड़ा आंसर आपको दिखाना पड़ेगा। राइट नाउ ये भावेश का क्रेडिट है और उस तरफ एक डेबिट है, ये चंद्र का क्रेडिट है उस तरफ डेबिट है, सारे एडजस्टमेंट्स हो चुके हैं, सारे एडजस्टमेंट्स हो चुके हैं। सो इफ आई आस्क यू, मैं आपसे पूछूं, स्टूडेंट्स टेल मी, अभी भावेश का कैपिटल क्या है, आप क्या बोलोगे? सर देखो पहले 32 था, फिर प्लस हुआ प्लस हुआ प्लस हुआ और वो माइनस हुआ, तो सर वो कर लो आपको भावेश का कैपिटल मिलेगा, चंद्र का। सर देखो पहले 28 था, प्लस हुआ प्लस हुआ प्लस हुआ और वो माइनस हुआ, सर वो कर लो आपको कैपिटल पता चलेगा। एक मिनट, कर लो के जगह पे दिखा देता हूं ना मैं, तो भावेश का कैपिटल क्रेडिट माइनस डेबिट और चंद्र का कैपिटल क्रेडिट माइनस डेबिट राइट नाउ इज 33,950, 28,650। सर ये क्या कर रहे हो? एक मिनट, थोड़ा मेरे पे आप विश्वास करो कि मैं क्या कर रहा हूँ। मैंने भावेश और चंद्र का टोटल कैपिटल ढूंढा 62,600 एडजस्टमेंट के बाद, मैंने सारे एडजस्टमेंट कर लिए और मैंने जो क्रेडिट थे वो ले लिए और डेबिट माइनस किया, तो मुझे उसका अभी का कैपिटल पता चला और इसका क्रेडिट और डेबिट माइनस किया अभी का, और मेरे को टोटल, क्योंकि मैंने क्वेश्चन में ऐसा पढ़ा, क्या पढ़ा प्लीज रीड, इट सेज टेकिंग ओल्ड पार्टनर्स टोटल कैपिटल, मेरे सिर के पीछे ओल्ड पार्टनर्स टोटल कैपिटल एज बेस आफ्टर एडजस्टमेंट, हाँ तो मैंने वही किया, एडजस्टमेंट्स किए फिर कैपिटल ढूंढा और मैंने टोटल ढूंढा। अभी इसका मैं क्या करूं? ये टोटल कैपिटल जो मेरे सामने या आपके आंखों के सामने है, इसका मैं क्या करूं? वो बोल रहे इसके मदद से, अच्छा एक मिनट, कितना है 62,600, इसकी मदद से आप तीनों का
नया कैपिटल ढूंढो। सो आई रिपीट, भावेशन चंद्र का टोटल राइट नाउ इज 62,600। आई हैव नो आइडिया कि आलिया शी इज द न्यू पार्टनर, उसका कितना कैपिटल होगा। आई हैव टू सर्च, कैसे करूं मैं? देखो, भावेश चंद्र का जो रेशो है, कंबाइंड रेशो, मतलब उनका दोनों जो पार्टनर का रेशो है, इज 4/5। वो आपको ऊपर दिख रहा है कंबाइंड। भावेश चंद्र को जो पैसा मिलना है बराबर, वो 4/5 है। उसके लिए उनके दोनों का कैपिटल, कंबाइंड कैपिटल, कंबाइंड रेशो, कंबाइंड कैपिटल, कंबाइंड रेशो, तो 4/5 कमाने के लिए उन्होंने 62,600, 4/5 कमाने के लिए। तो हमको पहले ये ढूंढना पड़ेगा कि सिर्फ भावेश और चंद्र का कैपिटल आता है 62,600 और उनको मिलने वाला है 4/5, मतलब 4/5 तो कमाने वाले। तो अगर बिजनेस के अंदर 1 रुपया कमाना है तो कितना कैपिटल होना चाहिए? सी, 1 रुपी मीन्स फुल मनी, पूरा पैसा। 4/5 उसका हिस्सा होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 4/5 ज्यादा नहीं, 1 रुपये से कम होता है। 4/5 जब लोग कमा रहे हैं, भावेश चंद्र, उनका पैसा जो उन्होंने डाला है वो है 62,600। तो अगर 1 रुपया कमाना है तो कितना पैसा डालना पड़ेगा, क्योंकि इसके लिए हम ढूंढते हैं रिमाइंडर ऑफ वन। बराबर, वापस से बोलता हूं मैं, क्योंकि मुझे पता है ये थोड़ा अटपटा है। भावेश चंद्र का कंबाइन रेशियो है 4/5 और कंबाइन कैपिटल है 62,600। तो 4/5 कमाना है, 62,600 लेकर आए। 1 रुपया कमाना है तो कितना? 1 रुपया पूरा होता है, मतलब पूरे बिजनेस के अंदर कितना होना चाहिए? जी, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। इसके बाद मैथ्स है, जिसमें मेरा ज़्यादा योगदान मैं ज़्यादा दे नहीं सकता, बट मैं एटलीस्ट इतना वापस रिपीट करके बोल सकता हूँ कि मैं कोशिश क्या कर रहा हूँ। आई एम ट्राइंग टू फाइंड आउट टोटल कैपिटल नए फॉर्म में, टोटल मतलब भावेश का, चंद्र का और आलिया का। भावेश चंद्र का मुझे पता चल गया, बट आलिया का नहीं पता चला है। तो मैं ऐसे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करके, 4/5 नीचे है, ऊपर चला जाएगा तो 5/4, वो मल्टीप्लीकेशन और डिविजन अगर मैं कर लूँ तो मुझे 78,250 मिलता है, विच इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट नंबर। वॉट इज 78,250? दिस इज 1 रुपी कैपिटल। 1 मिनट, 1 रुपी का मतलब क्या है? ये बिजनेस से अगर 1 रुपया कमाना है तो आपको डालना पड़ेगा 78,250। और 78,250 सबको नहीं, 78,250 तीनों को मिलके, थोड़ा थोड़ा करके तीनों पार्टनर्स को देना है टोटल 78,250, क्योंकि 1 रुपी का बंटवारा होता है तीनों पार्टनर्स में। अगेन प्रॉब्लम कहता है पॉइंट नंबर 6 में कि आप पहले जो ओल्ड पार्टनर्स हैं उनका कैपिटल ढूंढो एडजस्टमेंट के बाद। तो वो ऊपर हमने किया, क्रेडिट माइनस डेबिट, हमको मिल गया लेटेस्ट कैपिटल और टोटल मिला। That is their capital for 4/5 share, क्योंकि उनको वो कंबाइन मिलने वाला है, क्योंकि आई थिंक 1/5 ऑलरेडी उन्होंने आलिया को दे दिया है। हाँ, तो 4/5 से आपको लाना है 62,600। तो पूरा 1 रुपया कमाने के लिए कितना होना चाहिए बिजनेस में? तो हमने क्रॉस मल्टीप्लाई किया, हमको आया 78,250। नाउ विथ 78,250 यू हैव टू फाइंड आउट हाउ मच शुड बी भावेश शेयर, विच इज 3/5। दिस इज द न्यू रेशो, यहाँ पे न्यू रेशो ने फर्स्ट टाइम काम आ रहा है। यू हैव टू फाइंड आउट चंद्रास कैपिटल एंड यू हैव टू फाइंड आउट आलियास कैपिटल, विच इज 15,650। वॉट यू सी बिहाइंड मी इन दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट कैलकुलेशन। बाकी पूरा सवाल, क्वेश्चन, सोल्यूशन एक तरफ, ये जो मेरे आसपास आप देख रहे हो ये एक तरफ, टेक्स्ट बुक में इसको दिया गया है, मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है आपको समझाने की कि ये क्यों ढूंढा गया है और इसका रीज़न क्या है। तो पहला टारगेट था कि टोटल कैपिटल ऑफ द न्यू फर्म कितना होना चाहिए, विच वी विद द हेल्प ऑफ भावेश एंड चंद्र, क्योंकि दे सेट यू टेक, आप लो भावेश और चंद्र का कैपिटल, बेस मतलब उसके ऊपर अपने बिल्डिंग को बनाओ। तो पहले हमने वो लिया 62,600, 4/5, फिर हमने 1 रुपये का कैपिटल, 1 रुपया टोटल कैपिटल, टोटल हमको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करके आया 78,250। और फिर
हमने नए रेशो में उसको डिस्ट्रीब्यूट किया. नाउ दीज आंसर्स विच आर बिलो मी 46, 950, 15, 650 आर गोइंग टू बी गिवन टू ऑल द पार्टनर्स इन द न्यू बैलेंस शीट. तो वेरी इंपॉर्टेंट, लुक एट दिस. लाइबिलिटी साइड, तीनों का कैपिटल, क्योंकि हमको पहले से ही पता है उनका जो टोटल है 78,250 और उसका डिस्ट्रीब्यूशन. तो ये काफ़ी अजीब है. यस, ये पॉइंट नंबर सिक्स ही अजीब है. कैपिटल पहले ही आया, ये तो क्रेडिट होता है, तो डेबिट किधर है? डेबिट इधर है. गाड़ी उल्टी, रिवर्स में जा रही है गाड़ी उल्टी, और ये आने वाले एटलीस्ट 8 से 10 क्वेश्चन तक करेगी. सो कैपिटल पहले ही आ गया, फिर क्या करो? फिर उल्टी गाड़ी लो और आप इसको बैलेंस लिखो, क्योंकि वहाँ से घूम के ही ये आता है 46,950, 15,650, 15,650. मीनिंग वॉट? सर कैपिटल तो पहले से ही पता है, तो अब क्या करें? देखो ये जो कैपिटल है ना, मतलब हम बोल रहे हैं भवेश तेरा कैपिटल होना चाहिए 46,950, चंद्र तेरा कैपिटल होना चाहिए 15,650, आलिया तेरा कैपिटल होना चाहिए 15,650. बट भवेश क्या बोलेगा? अरे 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 अरे, मेरा तो कैपिटल 50,000 है, 46 कैसे करूँ? चंद्र बोलेगा, अरे अरे अरे, मेरा कैपिटल तो 20,000 है, 15,000 कैसे करूँ? आलिया बोल सकती, मेरा कैपिटल तो इतना है. तो कैपिटल्स ऑफ द ओल्ड एंड द न्यू विल नॉट मैच. तो क्या करना पड़ेगा? थोड़ा हमको ना ऑल्टरेशन करना पड़ेगा. कभी कभी शर्ट, टी शर्ट, सलवार बनाते हैं ना, फिर क्या होता है, थोड़ा टाइट हो गया, बहुत लूज हो गया, ऑल्टर करना पड़ेगा, कम ज़्यादा को हमको फिट करना पड़ेगा. तो यहाँ पे आपके क्वेश्चन में बोला कि ये कम ज़्यादा को कहाँ पे फिट करो, आप लास्ट लाइन में पढ़ो. एक्चुअल कैश इज टू बी पेड ऑफ अ बॉट इन बाय द पार्टनर्स बाय एडजस्टिंग देयर कैपिटल्स. आई रिपीट, वो बोल रहे, देखो भाई आपको ना, जब आप आपके कैपिटल अकाउंट को बंद करो, तो एक मिनट मैं ऊपर जाता हूँ स्क्रीन के ऊपर, और नीचे भावेश के अकाउंट को मैं बंद करता हूँ. डेबिट हैवी है, क्रेडिट में फर्क है 13,000. चंद्र का उल्टा, क्रेडिट हैवी है, डेबिट में फर्क है 13,000. एंड आलिया का डेबिट हैवी है, क्रेडिट में डिफरेंस है. जनरली दीज आंसर्स आर बैलेंस, बट टुडे द बैलेंस इज ऑलरेडी देयर, पहले से है. तो ये क्या है? ये वो कम ज़्यादा वाला कैपिटल है, ऑल्टरेशन वाला. जीन्स थोड़ी लूज हो गई, जीन्स थोड़ी टाइट हो गई, आपने ऑल्टर किया. तो उन्होंने क्या बोला, ये ऑल्टर कैसे होगा? कम ज़्यादा आप क्या कैसे मैनेज करोगे? कैश में. तो आपको डेबिट में टू बैंक लिखना है और क्रेडिट में बाई बैंक. डेबिट का जो टू बैंक है चंद्र का, वो ऊपर, एक मिनट, बैंक अकाउंट में बाय हो जाएगा. और बाय जो भावेश और आलिया का है, वो सेकेंड इफेक्ट बैंक अकाउंट में टू हो जाएगा. दैट इज़ द रीज़न, ये वो वजह है बैंक अकाउंट को या कैश अकाउंट को आपको बिल्कुल हाथ नहीं लगाना. ऐसे आगे जाके आप हमेशा पढ़ोगे एडजस्टमेंट को कैश में करो, एडजस्टमेंट को बैंक में करो, तो कैश और बैंक को टच मी नॉट आखिर तक रहने दो. एडजस्टमेंट अकाउंट बंद हो गया, पार्टनर का अकाउंट बंद हो गया, गुडविल बंद हो गया, अब आप बैंक अकाउंट को टैली करो. तो जी कर लेते हैं बैंक अकाउंट को टैली. तो डेबिट इज़ हैवी, सो दिस इज़ द स्पेशल एडजस्टमेंट. दीज आर स्पेशल प्रॉब्लम्स जो मैंने एक साथ में मैं करने वाला हूँ आने वाले एटलीस्ट 8 से 10 लेक्चर्स तक. आप यही एक्सपेक्ट करो. और डोंट वरी, अगर राइट नाउ आपके आँखों से आंसू है और यहाँ पर सवाल, जब भी कुछ नया होता है ना, वड़ा पाव खाने वाले को आप एकदम से स्पेगेटी दोगे, इटालियन क्यूजीन, तो उसको जमेगा नहीं पहले दिन पे, बराबर, बोलेगा क्या है ये, पचा नहीं. डोंट वरी, 5-6 दिन खाओगे तो पच जाएगा, टेंशन मत लो. वो बैंक का बैलेंस आया, ये मेरे ऊपर आया बैंक का बैलेंस, और फिर ये टोटल एंड में हो गया 1,38,250. इट इज़ अ वेरी डिफरेंट, हटके क्वेश्चन है. जवाब भी हटके है, एक्सप्लेनेशन भी हटके है, सोल्यूशन भी हटके है. आप अपना मत हटाओ, टेंशन ना लो, थोड़ा टाइम दो, ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे आने वाले लेक्चर्स में. सारा जो आपका ये चैप्टर का ये क्वेश्चन से, ये एडजस्टमेंट से कनेक्टेड दुख है, वो डेफिनेटली खुशी में बदल जाएगी. बट ज़्यादा प्रैक्टिस की हमें ज़रूरत है, आने वाले लेक्चर्स में उसको ज़रूर करेंगे. तब तक आप अपना ख्याल रखें. अगर आप पुराने हो तो शेयरिंग करते रहे, नए हो
तो सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। जब तक दोबारा ना मिले चिंता ना करें, जल्दी मिलेंगे प्रैक्टिस के लिए। तब तक अपने बड़े छोटों परिवार वालों का सबका ख्याल रखें। गुड डे टू ऑल ऑफ यू, गॉड ब्लेस, बाय फॉर नाउ।